मैं राजेश जंवर मैजिक एक्सरसाइज में आपका स्वागत करता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं। मैजिक एक्सरसाइज दोस्तों दुनिया की सबसे छोटी एक्सरसाइज है और ये एक्सरसाइज आपको 100% संतोषजनक स्वास्थ्य देने में सक्षम है। मैजिक एक्सरसाइज आपकी कई बीमारियों को ठीक करके उनकी दवाइयों को बंद कर देती है। मैजिक एक्सरसाइज बहुत सहज और सरल तरीके से की जाती है और इसे आसानी से कोई भी कर सकता है, यहाँ तक कि रोगी और अशक्त आदमी भी इसे आसानी से कर सकता है। दोस्तों, मैजिक एक्सरसाइज से अनेकों प्रकार के फायदे हैं। स्वास्थ्य को पूर्णतया प्राकृतिक रूप से स्वस्थ रखने में मैजिक एक्सरसाइज सर्वोत्तम है और सबसे ज़्यादा कारगर है। दोस्तों, सर्दी के दिनों में कफ का प्रकोप बढ़ जाता है या कफ का प्रकोप न्यून हो जाता है, यानी कफ इनबैलेंस हो जाता है। अगर आपका कफ कम हो गया, कफ में शरीर में कफ होना आवश्यक है। कफ आपके शरीर में कम हो गया तो आप आसक्त और कमज़ोर होने लगेंगे, और कफ की अधिकता हो गई तो आपको खांसी, छाती बढ़ना, सांस लेने में दिक्कत, ऐसे कई प्रकार की समस्याओं को सामना करना पड़ता है। तो मेरे दोस्तों, मैजिक एक्सरसाइज आपके कफ को पूर्णतया बैलेंस करता है और मैजिक एक्सरसाइज से आप जुड़िए। इसका वीडियो अपने डियर्स और नियर्स के साथ में शेयर करिए और ये एक्सरसाइज आपके लिए स्वास्थ्य के लिए वरदान है। इस एक्सरसाइज से जुड़िए, अपनी दिनचर्या में शामिल कीजिए। आइए हमारे दोस्तों के साथ, हमारे वॉलंटियर्स के साथ में मैजिक एक्सरसाइज करते हैं और सीखते हैं। जय हिंद, वेलकम। चलो है मैजिक एक्सरसाइज के दोस्तों 6 स्टेप हैं। प्रत्येक स्टेप 240 सेकंड के हैं, प्रत्येक स्टेप 40 सेकंड के हैं और मैजिक एक्सरसाइज करने में सिर्फ 240 सेकंड खर्च होते हैं। ये पहला स्टेप है जो कंधे के लेवल पे हाथ को ओपन और क्लोज किया जाता है। सहज खड़ा होना है, पेट से हल्का हल्का ट्विस्ट लेना है। इस ढंग से बहुत सरल तरीके से इस एक्सरसाइज को किया जाता है। ये पहला स्टेप खत्म हुआ। दूसरा स्टेप दोस्तों, चेस्ट के लेवल पे हाथ को ओपन और क्लोज करना है। दोनों हाथ के बीच में शरीर का गैप मेंटेन करना है। एकदम सहज तरीके से, कोई ताकत की आवश्यकता नहीं है। पाँव नज़दीक रखने हैं, बॉडी को एकदम सहज रखना है, सरल रखना है, रिलैक्स रखना है। एकदम आसान एक्सरसाइज है, बिल्कुल सरल एक्सरसाइज। पेट से हल्का हल्का ट्विस्ट लेना है। मैजिक एक्सरसाइज करते समय ये विशेष ध्यान रखना है कि आपको पेट का हल्का हल्का ट्विस्ट लेना है। ये तीसरा स्टेप है मैजिक एक्सरसाइज का। 2 स्टेप कंप्लीट हो गए, टोटल 6 स्टेप है। ये लास्ट एंड फाइन मतलब ये तीसरा स्टेप है स्ट्रेट लेवल का। वेस्ट लेवल पे हाथ को ओपन और क्लोज करना है। इस ढंग से वेस्ट लेवल पे हाथ को चलाना है, पेट का ट्विस्ट लेते लेते। ये तीसरा स्टेप। 3 स्टेप कंप्लीट हो गए। ये चौथा स्टेप है। कंधे के लेवल पे राइट हैंड को लेफ्ट हैंड की तरफ चलाना है और लेफ्ट को राइट की तरफ चलाना है। क्रॉस हाथ चलाना है, पेट से ट्विस्ट लेना है। ये चौथा स्टेप है। पाँव नज़दीक रखने हैं, सहज खड़ा होना है। चौथा स्टेप। मैजिक एक्सरसाइज आपके बॉडी में केमिकल्स, हार्मोन्स, प्रोटीन, एलिमेंट्स, जीन्स, ये सब बैलेंस करता है। बहुत सहज और बहुत सरल एक्सरसाइज है। चौथा स्टेप।
ये मैजिक एक्सरसाइज का 5वां स्टेप है, जो चेस्ट लेवल पे हाथ को क्रॉस चलाना है, राइट हैंड को लेफ्ट हैंड की तरफ, लेफ्ट को राइट की तरफ, बड़ी सहजता से, एकदम आसानी से। 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, चेस्ट लेवल पे हाथ को चलाना है 25, 26, 27, बिल्कुल सहज तरीके से। 29, ये 5वां स्टेप है, 32, 33, बहुत सहज, बहुत सरल। 36, 37, 38, 39, 1, 2, ये लास्ट स्टेप है मैजिक एक्सरसाइज का 6ठा स्टेप। 7, वेस्ट लेवल पे हाथ को क्रॉस चलाना है इस ढंग से, 11, 12, राइट को लेफ्ट की तरफ। 14, 15, 16, 17, लास्ट एंड फाइनल स्टेप। 19, 20, आपके कई प्रकार की दवाइयाँ बंद हो जाएगी। 24, साधारण जो बीमारियाँ होती है, सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, कमजोरी, 31, 32, खून की कमी, ये सब बीमारियाँ आसानी से ठीक होती हैं। यहाँ तक कि शुगर, जिस पेशेंट को है, जो शुगर का पेशेंट है, उसका शुगर भी धीरे धीरे नॉर्मल होने लगता है, उसके डोजेस कम होने लगते हैं। ये मैजिक एक्सरसाइज के साथ में दोस्तों एक छोटी सी एक्सरसाइज है हाथ का रोटेशन। राइट हैंड को लेफ्ट हैंड की तरफ मूव करते हुए बड़ा जीरो बनाना है और लेफ्ट को राइट की तरफ मूव करते हुए बड़ा जीरो बनाना है, एकदम आसानी से। इस एक्सरसाइज से नेक पेन, बैक पेन, शोल्डर पेन, टेनिस एल्बो पेन, रिस्ट पेन, फिंगर्स पेन, यहाँ तक कि हाथ का ब्लड सर्कुलेशन भी सही होता है। दोस्तों इस एक्सरसाइज से रिस्क कवर ऑफ ब्रेस्ट कैंसर जैसी घातक बीमारी से भी सुरक्षा मिलती है। चेस्ट के मसल्स सही होते हैं, नर्व सही होती हैं और आपके बाजूबंद भी सुंदर और सुडौल हो जाते हैं। इस एक्सरसाइज को करने से आपको कभी चनक नहीं गिरेगी। ये बहुत सरल और बहुत सहज एक्सरसाइज है, 30 से 40 सेकंड की एक्सरसाइज। दोस्तों मैजिक एक्सरसाइज का सेशन हर संडे सुबह 7:30 बजे लाइव रहता है। इस एक्सरसाइज का आप पूरा फ़ायदा उठाइए, इस एक्सरसाइज को सीखिए। दुनिया में कम से कम समय में स्वास्थ्य प्रदान करने वाली एक इकलौती एक्सरसाइज है मैजिक एक्सरसाइज, जो आपको सिर्फ 5 मिनट के अंदर स्वास्थ्य देने में पूर्णतया सक्षम है। और आजकल की इस भागती दौड़ती ज़िंदगी में समय के अभाव में ये मैजिक एक्सरसाइज स्वास्थ्य के लिए वरदान का काम करती है। तो आइए दोस्तों इस एक्सरसाइज के वीडियो को डियर्स और नियर्स के साथ में शेयर करें, ताकि ये एक्सरसाइज जन जन तक पहुंच सके, घर घर तक पहुंच सके। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।